भाई कि कोई ऐसा व्यक्ति जो ये बताए मैंने इतना कमाया, यदि सब यहीं रह जाएगा तो मतलब क्या। मैं चाहता हूं कि जितना कमाया हूं मेरे संग जाए, तो जो मेरे संग ले जाने की व्यवस्था कराएगा मैं उसे धन बहुत सारा इनाम दूंगा। अब बड़े बड़े ज्ञानी, बड़े बड़े पंडित, बड़े बड़े लोग आए कि भाई आज तक तो सुनो कोई एक रत्ती लेके ना गया, मरने के बाद तो एक रत्ती कोई लेकर, तो तुम क्या ले जाओगे। इसलिए तुम ये सपना छोड़ दो कि तुम जाओगे लेकर, कुछ ना जाएगा, सब यहीं का यहीं धरा रह जाएगा।